السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم محترم بھائیو اور بزرگو آپ نے میری تقریر کا عنوان سنا ہے مایوسی کفر ہے. اس عنوان کے تعلق سے میں انشاءاللہ تین طرح کی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. پہلی بات تو یہ مایوسی کے اسباب کیا ہیں, انسان مایوس کیوں ہوتا ہے, اور دوسری چیز یہ کہ انسان کب کب اور کہاں کہاں مایوس ہوتا ہے, اور تیسری چیز یہ اس مایوسی کا علاج کیا ہے کہ انسان مایوس ہونا بند کر دے, مایوسی کا شکار نہ ہو, اس کا علاج کیا ہے. انشاءاللہ یہ تین باتیں میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. لیکن یہ تینوں باتیں ذکر کرنے سے پہلے میں مایوسی کی تعریف کروں کہ مایوسی کہتے کسے ہیں, مایوسی کسے کہا جاتا ہے, انٹروڈکشن کیا ہے مایوسی کا. یہ مایوسی یہ اردو زبان کا لفظ ہے, عربی سے نکلا ہوا ہے لیکن اردو میں ہم اسے استعمال کرتے ہیں. عربی زبان میں الیاس, الف لام یا اور پھر الف اس کے اوپر حمزہ اور سین, یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. قرآن مجید نے کئی مقامات پر یہ لفظ استعمال کیا ہے. اور ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے قنوت کا, قاف نون واو اور طا, طا تا نہیں طا, اس کا مطلب ہوتا ہے مایوسی, دونوں کا مطلب مایوسی ہوتا ہے. لیکن جو یاس ہے وہ ہلکی مایوسی کو کہتے ہیں, لیکن جب مایوسی حد سے زیادہ بڑھ جائے تو اسے کیا کہتے ہیں, قنوت کہتے ہیں, اسے قنوت کہتے ہیں. وہ دعائے قنوت نہیں, وہ والا قنوت نہیں, اس میں طا ہے تا نہیں ہے, اس لیے اس فرق کو سمجھے, قنوت ہوتا ہے اور ایک قنوت ہوتا ہے, طا ہے اس میں. تو یاس مایوسی کسے کہتے ہیں, کہتے ہیں علماء نے تعریف کی, هو القطع على ان المطلوب لا يتحصل. یہ سمجھ لینا کہ اب ہماری آرزو پوری نہیں ہوگی, اسے کیا کہتے ہیں, مایوسی کہتے ہیں. یہ سمجھ لینا, یہ خیال, یہ فیلنگ, یہ احساس اپنے دماغ میں بٹھا لینا کہ اب میرا کام نہیں ہونے والا, میری چیز مجھے حاصل نہیں ہوگی, میرا مقصود مجھے نہیں ملے گا. یہ بندہ جب یہ چیز سمجھ لیتا ہے تو اسے مایوسی کہا جاتا ہے, اور جب اس کا لیول بڑھ جائے, اس کا لیول بڑھ جائے تو اسی کو قنوط کہا جاتا ہے. شدت الیأس من الخیر, بھلائی کے تعلق سے شدت سے مایوس ہو جانا, اسی کو عربی زبان میں قنوط کہتے ہیں. تو یہ مایوسی کی تعریف ہے. اچھا, علماء کرام نے مایوسی کے تعلق سے کیا کہا ہے کہ اگر کوئی انسان مایوس ہو جاتا ہے تو یہ کون سا گناہ ہے, یہ کون سا گناہ ہے, چھوٹا کی بڑا, بڑا گناہ ہے, یہ بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ایسے لوگوں کو گمراہ کہا ہے جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں. کیا فرمایا, وَمَن يَقْنَتُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ, فرمایا اپنے رب کی رحمت سے صرف گمراہ لوگ مایوس ہوتے ہیں. اور مایوسی کبیرہ گناہ اس لیے ہے کیونکہ اللہ نے مایوس ہو جانے والوں کو کافر کہا ہے. اِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِن رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ, اللہ کی رحمت سے صرف کافر لوگ مایوس ہوتے ہیں, مسلمان مایوس نہیں ہوتا. اسی طریقے سے حدیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا, طبرانی کی روایت ہے, علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے, فرمایا چار چیزیں, الکبائر بڑے بڑے گناہوں میں سے گناہ کیا, الاشراک باللہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا, والامن من مکر اللہ اللہ کی سازش اور اس کے پکڑ سے اپنے آپ کو بری سمجھنا, انسان کیا سمجھے کہ نہیں نہیں مجھے تو اللہ سزا نہیں دے گا,
मेरी पकड़ अल्लाह नहीं करेगा, ये अकीदा रखना ये भी कबीरा गुनाह। बड़े बड़े इंसान गुनाह कर जाए और ये सोचे अल्लाह नहीं पकड़ेगा और अपने आप को महफूज मामून सेफ समझे, तो ये गलत अकीदा है, गलत ख्याल है, बड़ा गुनाह है। इसी तरीके से वलियासु मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के मामले से मायूस हो जाना, और वलकनूतु मिन रूहिल्लाह, ये दोनों में अलग अलग अल्फाज इस्तेमाल किए, अल्लाह की रहमत से कनूत के मरहले में चले जाना यानी शिद्दत के साथ मायूस हो जाना, तो ये कबीरा गुनाहों में से एक गुनाह है। लिहाजा इस गुनाह से हम और आपको अपने आप को बचाना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे लोगों को दाल कहा, गुमराह कहा है, काफिर कहा है, और अल्लाह ने, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका के अंदर ऐसे गुनाह के ताल्लुक से फरमाया कि छोटा मोटा गुनाह नहीं है कि जो आप कर जाएं और किसी नेकी के काम से माफ हो जाए, यह कबीरा गुनाह है, लिहाजा इंसान को यह गुनाह अंजाम नहीं देना चाहिए। और सवाल यह है, इंसान मायूस क्यों होता है? उसकी जिंदगी में अच्छा भला है, ईमान भी रखता है अल्लाह पर, कयामत पर, सारी चीजों पर ईमान रखता है, फिर मायूस क्यों हो जाता है, फिर मायूसी का शिकार क्यों होता है? सबसे पहला सबब, अल्लाह की रहमत कितनी वसीय है यह उसे मालूम नहीं, अल्लाह कितना माफ करने वाला यह बंदे को मालूम नहीं, इसलिए मायूस हो जा रहा, और अल्लाह कितना गफूर रहीम है हम और आपको अंदाजा है? नहीं अंदाजा है, नहीं अंदाजा है, अंदाजा होना चाहिए, होना चाहिए अंदाजा। मुख्तलिफ अहादीस में और मुख्तलिफ आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी रहमत का तज़किरा किया। सूरह तौबा की एक आयत में क्या फरमाया, वरहमती वसअत कुल्ल शय, मेरी रहमत ने हर चीज को घेर रखा, हर चीज को मेरी रहमत ने घेर रखा है, यानी दुनिया के अंदर जो चीजें भी आप देख रहे हैं ये सब अल्लाह की रहमत का करिश्मा है। और हदीस के अंदर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इन्नल्लाह खलक अर्रहमा यौम खलकहा मिअत रहमतिन, अल्लाह ने जब रहमत को पैदा किया तो उसके 100 हिस्से किए। आपने बार बार ये हदीस सुनी, 100 हिस्से किए और उन 100 में से एक हिस्सा दुनिया वालों के दरमियान भेज दिया और बाकी 99 हिस्से अपने पास महफूज कर लिए। इतना ज्यादा अल्लाह माफ करने वाला है, इतना ज्यादा रहमान है, रहीम है, रहम करने वाला है, मेहरबान है, शफीक है, हम और आप पर अपना करम निछावर करने वाला, इतना अजीम है वो अल्लाह। और जानते उसी 1% का करिश्मा है जिसमें हमारी माँ हमसे मोहब्बत करती है, हमारी बीवी हमसे मोहब्बत करती है, हमारे वालिद साहब हमसे मोहब्बत करते हैं, हमारे भाई बहन और दीगर दूसरे लोग हमसे मोहब्बत करते हैं, चिड़िया परिंद कीड़े मकूड़े नबातात सारी चीजें आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करती हैं, किसका करिश्मा है? सिर्फ 1% का। और अल्लाह ने जो 99% अपने पास रखे हैं उसका क्या हाल होगा, हम और आप अंदाजा नहीं कर सकते। हदीस कुदसी के अंदर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल्लाह कहता है, ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान की चोटी तक पहुंच जाए, लो बलग ज़ुनूबु का अनान समा, अगर तेरे गुनाह आसमान की चोटी तक पहुंच जाए लेकिन सिर्फ एक काम तू कर ले, मस्तग़फ़रतनी, तू आ मेरे दरबार में मुझसे माफी मांग ले, मैं तुझे माफ करने के लिए तैयार। हम यहां छोटी छोटी गलतियों पर सामने वाले को मारते हैं, पीटते हैं, कत्ल भी कर देते हैं, छोटी छोटी गलती, मामूली सी गलतियां और कत्ल हो जाते हैं इंसानों के दरमियान। अल्लाह क्या कहते हैं, आसमान तक, जमीन से आसमान कितना फासला, आप अंदाजा करें कितना फासला है, यहां से सूरज का करोड़ों मील का फासला है और फिर उसके ऊपर न जाने कितना आसमान है, अल्लाह बेहतर जानता है। अब तसव्वुर करें, अल्लाह क्या कहते हैं, यहां से आसमान तक तुम्हारे गुनाह पहुंच जाए लेकिन सिर्फ एक काम करो, तौबा कर लो, माफी मांग लो, अल्लाह के सामने अपने गुनाह पर रो लो, अल्लाह क्या कहते हैं, मैं तुम्हारे सारे गुनाह को माफ कर दूंगा। तो बंदे को इल्म नहीं है कि मेरा रब कितना मेहरबान है, मेरा रब कितना शफीक है, मेरा रब कितनी मुझसे ज्यादा मोहब्बत करता है। इसलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله, ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। क्यों? इसलिए कि इन अल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीअ, अल्लाह सारे गुनाहों को माफ करने के लिए तैयार है। यहां तक कि अगर तुमने अल्लाह के साथ शिर्क भी कर लिया और जिंदा रहते हुए अल्लाह से माफी मांग ली, पलट आए सिर्फ अल्लाह की इबादत करने के लिए, तो अल्लाह शिर्क भी माफ करने के लिए दुनिया के अंदर तैयार। इतना बड़ा गुना
अकबरुल कबाइर जुल्म अजीम इंसान कर ले लेकिन माफी मांग ले, अल्लाह से सच्ची तौबा कर ले, माफी मांग ले, अल्लाह माफ कर देगा। इतना अजीम, इतना मुशफिक, इतना मेहरबान है, लेकिन इंसान को जब इसका इल्म नहीं होता तो वो इंसान अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाता है। जरा सा झटका क्या लगा, मायूस हो गया। जरा सा झटका, जरा सा नुकसान, जरा सा खसारा क्या हुआ, इंसान मायूस हो जाता है। ये इसलिए क्योंकि उसे अल्लाह की रहमत का अंदाजा नहीं है कि अल्लाह कितना ज्यादा मेहरबान है। और हमारे यहाँ बहुत सारे लोग कहते हैं अल्लाह 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। वो मेरे भाई, दुनिया की सारी माएं एक तरफ, सारी माएं शुरू से लेकर कयामत तक पैदा होने वाली सारी माएं एक तरफ, और परिंदों, नबातात, जमादात, और मतलब सारी चीजें, सारी मखलूकात की जितनी माएं हैं, सारी माएं एक तरफ, उनकी रहम एक तरफ, उनकी मेहरबानी एक तरफ, उनका करम एक तरफ, और अल्लाह का रहम एक तरफ, ये सारी रहमतें मिलकर भी अल्लाह के रहम का मुकाबला नहीं कर सकते। पर हम कहते हैं अल्लाह 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। वो 70-70 नहीं, पूरी दुनिया के इंसानों से ज्यादा अल्लाह हम और आपसे मोहब्बत करता है। और अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, फरमाते हैं अल्लाह बंदे की तौबा से जितना खुश होता है उतना किसी और चीज से नहीं होता, उतना किसी और चीज से नहीं होता। अल्लाह माफ करने के लिए तैयार है, यहां तक कि बंदा जब बहुत खुश हो, मिसाल दी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बंदा अगर किसी चटियल मैदान में है, उसका सब कुछ गायब हो गया है, सो रहा था सब कुछ गायब हो गया, थोड़ी देर तक बैठा था मायूस हो रहा था, फिर वो सारा सामान उसके पास आ गया, इतना खुश हुआ कि कहता है अल्लाह मैं तेरा रब हूं, तू मेरा बंदा है, यानी खुशी में उल्टा बोल जाता है। तो बंदे के इस इन अल्फाज को भी अल्लाह दरगुजर कर देता है। बंदा उस वक्त जितना खुश हो रहा होता उससे कहीं ज्यादा अल्लाह खुश होता है जब बंदा अल्लाह से तौबा करता है। और बंदा अल्लाह से तौबा कब करेगा, जब अल्लाह की रहमत का अंदाजा होगा कि अल्लाह कितना मेहरबान है, अल्लाह कितना शफीक है, कितनी ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। तो पहला सबब कि इंसान मायूस क्यों होता है, इसलिए कि उसे अल्लाह की रहमत का अंदाजा नहीं है। हम और आपको अंदाजा होना चाहिए कि मेरा अल्लाह कितना मेहरबान है, मेरा अल्लाह कितना मेहरबान, ये अंदाजा होना चाहिए। दूसरी चीज, हद से ज्यादा अल्लाह की पकड़ का खौफ। मतलब ये सोच ले इंसान, कह रहे ये काम होता है ना, कभी कभी एहसास आता है कि यार ये मैंने किया है, बड़ा गलत किया है, मुझे मेरा अल्लाह माफ नहीं करेगा। बहुत सारे लोग होते हैं ना कि अरे मेरा अल्लाह तो माफ नहीं करेगा, अरे अल्लाह ये कैसे माफ करेगा, ये तो माफ कर ही नहीं सकता, होता है। तो हद से ज्यादा अल्लाह की पकड़ का खौफ जब आता है तब इंसान अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाता। अल्लाह की पकड़ का खौफ होना चाहिए हमारे दिलों में, जरूर होना चाहिए, लेकिन वो हद से ज्यादा ना हो। जब हद से ज्यादा होगा तो क्या होगा, बंदा तौबा ही नहीं करेगा अल्लाह से कि अब तौबा करूं चाहे ना करूं, पकड़ा तो जाना ही है, अल्लाह पकड़ करेगा, सजा देगा, पकड़ेगा ही, सब कुछ करेगा, तो फिर तौबा क्यों करूं। जब ये हद से ज्यादा खौफ डर हो जाएगा तो ऐसी सूरत में बंदा निडर हो जाता है, बंदा निडर हो जाता है। आप देखते हैं ना कि जिस बंदे की, जिस बच्चे की ज्यादा पिटाई माँ बाप करते हैं वो बच्चा निडर हो जाता है, फिर आप उसे मारते रहे, काटते रहे, पीटते रहे, गालियां देते रहे, कुछ नहीं करता वो, अरे मारी तो खाएंगे, कितना भी गुनाह कर ले मारी तो खाएंगे, कुछ नहीं होने वाला, अच्छाई कर ले तो मार, बुराई कर ले तो मार, जब मार ही खाना है तो फिर क्या करे। ये खौफ है उसके नफ्सियात पर, उसके असर पड़ता है। ये सोच नहीं आनी चाहिए हमारी जिंदगी में कि हम जो भी गुनाह करेंगे अल्लाह पकड़ ही लेगा। मेरे भाई आप तौबा कर ले अल्लाह माफ कर देगा, किसने कहा कि अल्लाह आपकी पकड़ करेगा, अल्लाह पहले आपको माफ करने के लिए तैयार है। आप तौबा नहीं करेंगे, माफी नहीं मांगेंगे तो अल्लाह, उसमें भी कहा कि अगर शिर्क नहीं किया तो अल्लाह चाहेगा तो सारे गुनाह माफ कर देगा। ये अल्लाह की मेहरबानी है कि अगर सिर्फ आपने शिर्क नहीं किया है तो अल्लाह सारे गुनाह अगर चाहे तो आपके माफ कर सकता है बगैर तौबा के भी। ये अल्लाह का करम है, ये अल्लाह की मेहरबानी है। सबब नंबर 3, मायूस और ना उम्मीद लोगों की सोहबत। होता है ना कुछ दोस्त ऐसे होते हैं, अरे यार ये कर लिया अब तो तेरा कुछ नहीं होने वाला, तू तो गया काम से, तेरा बेड़ा गर्क हो गया, अब तू कुछ नहीं कर सकता। और बहुत सारे लोग, बहुत सारे बेचारे ऐसे होते हैं कि उनको जरा सा डिप्रेशन क्या हुआ, ये और डिप्रेशन में डाल देते हैं, अरे तेरा इलाज अब नहीं हो सकता, किसी को कैंसर हो गया तो तसल्ली देने के बजाय अच्छा गलती वलती माफ कर देना, अब तो आप जाने वाले। ये क्या, ये मायूस करने वाले लोग हैं। ऐसे लोगों के साथ आप रहेंगे तो आप मजीद डिप्रेशन का शिकार हो जाए,
आप मजीद अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाएंगे, तो मायूस करने वाले लोगों से, जो मायूस अपनी जिंदगी में हो चुके हैं अल्लाह की रहमत से, ऐसे लोगों के साथ आप ना रहें। ऐसे लोगों के साथ रहेंगे तो वो लोग भी आपको मायूस कर देंगे। इसी तरीके से नंबर 4, किल्लत सब्र, सब्र की कमी। सब्र की कमी है हमारे पास, हमारे पास सब्र नहीं है, हम सब्र करना नहीं जानते हैं, सब्र की कमी है हमारे पास, और हम जल्दी नतीजा चाहते हैं, जल्दी नतीजा हम और आप चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि बंदा अगर दुआ मांगे और दुआ मांगने में जल्दी ना करे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल कर लेता है। मालम यस्ताजिल का लफ्ज इस्तेमाल किया कि जब तक बंदा जल्दी ना करे बल्कि मुसलसल दुआ मांगते रहे तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल कर लेता है। हमारे यहां क्या होता है, एक दो बार मांगा नहीं मिला, मायूस हो गए, अरे अल्लाह तो देते ही नहीं, अल्लाह हमारी दुआ कबूल ही नहीं करते, ये हमारे यहां चल रहा है, लोग कहते हैं, अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे भाई आपने मांगा एक बार है, दो बार है, और जल्दी नतीजा चाहिए। अभी दवा लेके आए हैं, एक बार खाया, अरे बुखारी कम नहीं हो रहा, अरे मर्ज ये बीमारी तो जा ही नहीं रही है, इतना जल्दी नतीजा नहीं आता। नतीजे के ताल्लुक से हम और आप जल्दबाज हैं, हम और आप जल्दबाज, ये जल्दबाजी खत्म करें, सब्र करें, सब्र करें। अभी बात इंशाल्लाह आगे आएगी। इसी तरीके से एक और सबब यह है कि दुनिया और दुनिया की चीजों से लगाओ, दुनिया और दुनिया की चीजों से, हम इतना ज्यादा दुनिया में इन्वॉल्व हो गए हैं, मुलविस हो गए हैं कि हम और आपको दूसरी चीजों की परवाह ही नहीं है, बस हम लगे हुए हैं दुनिया में, लगे हुए हैं दुनिया में, लगे हुए हैं, उसकी तरफ ध्यान ही नहीं। यहां तक कि अल्लाह ने कुरान के अंदर जिक्र किया इंसान की फितरत, इंसान का नेचर जिक्र किया, फरमा वइद अदखना नास रहमतन फरीहु बिहा, कि जब हम इंसान को कोई रहमत देते हैं, उस पर मेहरबानी करते हैं, कोई खुशी आ जाती है तो इंसान बड़ा खुश होता है, अल्लाह ने नेमत दे दी, या ये कहता है कि ये मेरा कमाल है, बड़ा अच्छा हो गया, इंसान खुश हो जाता है। लेकिन आगे क्या फरमाया, वो इमसहु शर्रु फयऊसुन क़नूत, कि अगर अल्लाह कोई इन्हें मुश्किल में डाल दे तो ये मायूस हो जाते हैं। इंसान की फितरत है, हम और आपकी फितरत है कि हमारे पास नेमतें हैं तो बस चल रही है जिंदगी, चल रही है, खुश हैं, मस्त हैं, मगन हैं, अल्लाह को भूले बैठे हैं। लेकिन जैसे ही अल्लाह मुसीबत में डाल देता है तो हम और आप मायूस हो जाते हैं कि अल्लाह को मही मिला था, अल्लाह को मही मिला था कि मुझे ये अल्लाह मुश्किल में डाल दे। इसी तरीके से अल्लाह ने आगे फरमाया ला यसअमुल इंसानु मिन दुआइल खैर, कि इंसान नेकी भलाई अच्छाई की चीजों को मांगने पर थकता नहीं। आप देखें कि इंसान को किसी चीज की जरूरत है, सुबह शाम अल्लाह से मांग रहा है, सुबह शाम अल्लाह अल्लाह ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, मांग रहा है, मांग रहा है, मांग रहा है। लेकिन वही मसहु शरूफ है उसन कनूत, अगर अल्लाह ना दे तो इंसान मायूस हो जाता है कि अल्लाह तो देता ही नहीं है, अल्लाह देता ही नहीं है। इसी तरीके से आगे फरमाया वइदा अनअमना अलल इंसानी अअरदा वनअ बिजानिबी वइदा मसहु शर फदु दुआइन अरीज, क्या फरमाया, हम इंसान को कोई नेमत देते हैं तो हमसे कट जाता है, अल्लाह को भूल जाता है, लेकिन जैसे ही कोई मुश्किल आई तो मुश्किल आने के बाद क्या होता है, लंबी चौड़ी दुआएं मांगता है, लंबी चौड़ी, एक एक घंटा तहज्जुद की नमाज पढ़ेगा, दुआ में हाथ उठा कर रखेगा, आंसू बहाएगा, सब कुछ करेगा। हालांकि होना क्या चाहिए, खुशी में भी अल्लाह को याद करें, गम में भी अल्लाह को याद करें, नेमत मिली तब भी अल्लाह को याद करें, नेमत न मिले तब भी अल्लाह को याद करें, दोनों हालतों में अल्लाह को याद करना चाहिए। कैसे, मैं मिसाल दूं, आप खुशी में अल्लाह को याद करेंगे तो गम में अल्लाह आपके साथ रहेगा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम आप जानते हैं, बेशक जानते हैं, क्या हुआ, नबी थे, अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा था, क्या हुआ, एक छोटी सी गलती की, अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया था, उससे पहले ही गांव वालों से निकल गए, भाग गए, समंदर पे पहुंचे, कुरान अंदाजी हुई, समंदर वालों ने, कश्ती वालों ने समंदर में फेंक दिया, मछली ने निकल ली, अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह का हुक्म था। लेकिन क्या हुआ, अंदर गए तो एहसास आया कि मैंने गलती की है, क्या कहा, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अल्लाह मेरी गलती थी, मैं जालिम था, तेरी जात पाक है, तेरे अलावा कोई माबूद नहीं, मुझे माफ कर दे। अल्लाह ने क्या कहा, हमने माफ भी किया, माफ भी किया। लेकिन अगर अगर क्या कहा, फलौला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन, कि अगर वो तस्बीह बयान करने वाले ना होते, यानी पहले पहले की जिंदगी में नेकी ना की होती और मछली के पेट में उन्होंने अल्लाह की तस्बीह बयान ना की होती तो क्या होता, लला बिसफी बतनी इला यौम युबअसून, तो कयामत तक मछली के पेट में पड़े रहते, उन्हें निकाला नहीं जाता। तो ये कब फायदा होगा, जब आप खुशी में भी अल्लाह को याद करेंगे,
तंदुरुस्ती है तब भी अल्लाह को याद करेंगे तो आपको फायदा होगा। तो ये इंसान की फितरत है कि अल्लाह नेमत देता है तो खुश होता है, और अगर अल्लाह नेमत ना दे तो इंसान मायूस हो जाता है। मायूस, ये तो कुछ असबाब थे जो मैंने आपके सामने जिक्र किए कि अल्लाह की रहमत कितनी ज्यादा है ये इंसान नहीं जानता। दूसरी चीज, अल्लाह की पकड़ का बहुत ज्यादा खौफ होता है और वो डिप्रेशन में चला जाता है कि अल्लाह तो मुझे माफी नहीं करेगा। नंबर 3, मायूस और ना उम्मीद लोगों के साथ रहना। नंबर 4, सब्र की कमी। और नंबर 5, दुनिया की चीजों से लगाव और सब कुछ दुनिया को समझ लेना, अल्लाह को भूल जाना। ये असबाब थे। अब आइए देखते हैं कि इंसान मायूस कहां कहां होता है, इंसान मायूस कहां कहां होता है। एक तो ये कि बहुत ज्यादा गुनाह कर ले तो अल्लाह से मायूस हो जाता है, जैसा कि मैंने जिक्र किया। इसीलिए क्या कहते हैं बहुत सारे लोग, अरे अल्लाह हमारी दुआ कैसे कबूल करेगा, हम तो सर से लेकर पांव तक गुनाह में डूबे हुए हैं। ये किस वजह से? क्योंकि उसे अल्लाह की मग़फ़िरत के बारे में नहीं मालूम, अल्लाह की रहमत के बारे में नहीं मालूम है उसे कि अल्लाह कितना गुनाहों का माफ करने वाला है। अल्लाह सबकी दुआएं सुनता है, सबकी दुआ। क्या गुनहगार, क्या बदमाश, क्या काफिर, क्या मुशरिक, क्या यहूदी, क्या ईसाई, सब लोगों की दुआएं अल्लाह कबूल करता है। इबलीस की भी दुआ कबूल की है कि अल्लाह ने? नहीं, इबलीस की दुआ भी कबूल की अल्लाह ने। क्या कहा उसने? अल्लाह कयामत तक मोहलत दे दे। अल्लाह ने क्या कहा? फइन्नका मिनल मुनज़रीन, जा तुझे मोहलत है। बंदे, बंदा अगर अल्लाह से गर्चे गुनहगार है, अल्लाह से माफी मांगे तो अल्लाह उसके गुनाह को माफ करने के लिए तैयार है, बंदे के गुनाहों को अल्लाह माफ कर देगा। तो ये वो जगह है कि इंसान से बहुत सारे गुनाह हो गए हैं तो इंसान ये समझता है कि अल्लाह अब मेरे गुनाह को माफ नहीं करेगा, तो यहां इंसान मायूस हो जाता है। आपको मालूम नहीं, उस बंदे ने 99 को कत्ल किया था, लेकिन फिर एहसास हुआ, उसे समझ में आया कि हो सकता है मैं तौबा करूं तो अल्लाह मुझे माफ कर दे। किसी के पास गया, नहीं मालूम था, उसने कहा नहीं, तेरी तौबा कबूल नहीं होती। कहा अच्छा, तौबा कबूल नहीं होती, चल तू भी जा। उसको भी मार दिया, उसको भी मार दिया। 100 कंप्लीट हो गया, आप सैकड़ा पार कर गया वो, लेकिन फिर भी अभी दिल में था कि नहीं नहीं, ये गलत हो रहा, मैं घर से गुनाह कर रहा हूं लेकिन अल्लाह माफ करने वाला। फिर पता किया, है कोई? पता चला एक और है आलिम, अच्छा आलिम, पक्का आलिम है। गया, है तौबा? कहां तौबा, बेशक अल्लाह तुम्हारी तौबा कबूल करने के लिए तैयार है, तुम तौबा करो अल्लाह से, लेकिन सुनो, इन बुरे लोगों को छोड़कर वो अच्छा गांव है वहां चले जाओ। जा रहा था, रास्ते में मर गया। अब झगड़ा हो गया दोनों में, रहमत के फरिश्ते में और जहमत के, यानी जहन्नम और जन्नत के फरिश्तों में झगड़ा। ये हमारा है, ये हम इसे लेकर जाएंगे। अल्लाह ने एक फरिश्ता भेज दिया इंसानी शक्ल में, ये फैसला करेगा, फैसला करने वाला बना लिया, जज बना लिया। ओ भाई फैसला कर दो। कहा दोनों तरफ की जमीन नाप लो, दोनों तरफ की जमीन नाप लो। अल्लाह ने जिधर वो जा रहा था उधर वाली जमीन को हुक्म दिया सिकुड़ जा, और इधर वाली को कहा लंबी हो जा। जिधर से आया था उधर वाली जमीन लंबी हो गई, जिधर जा रहा था उधर वाली जमीन सिकुड़ गई। ये नतीजा आया कि जिधर जा रहा था चूंकि अच्छी नीयत थी, अच्छा इरादा था, तौबा करना चाहता था, एहसास पैदा हो गया था। एहसास का हो जाना ही बहुत बड़ी दौलत है। एहसास अमल की चिंगारी जिस दिल में फरोजा होती है, उस लब का तबस्सुम हीरा है, उस आंख का आंसू मोती है। आपको जिस दिन एहसास हो गया ये मुझसे गलत हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, ये एहसास जिस दिन हो गया उस दिन आप कामयाब हो जाएंगे, उस दिन आप कामयाब हो जाएंगे और आप तरक्की के मनाजिल और उरूज पर चढ़ते चले जाएंगे। लेकिन अगर एहसास न हुआ ना, तो फिर आप किसी काम के नहीं। उस बंदे को एहसास हुआ, अल्लाह ने इस एहसास करने के नतीजे में तौबा करना चाहता था, अल्लाह ने उसे माफ कर दिया, जन्नत वाला फरिश्ता उसे लेकर चला गया। तो अल्लाह की मग़फ़िरत रहमत बड़ी वसी है। हम और आप गुनाह हो जाते हैं, गलतियां हो जाती हैं, गलतियां हो जाएं, जब भी एहसास पैदा हो अल्लाह से माफी मांग लें, अल्लाह माफ करने के लिए तैयार है। इसी तरीके से इंसान अल्लाह से मायूस होता है, कब? 10 साल हो गया औलाद नहीं हुई, 5 साल हो गया अल्लाह ने औलाद नहीं दी, 3 साल, बल्कि अब तो लोग 1 साल नहीं हुआ तो बातें बनाना शुरू कर देते, 1 साल नहीं हुआ, अरे कितना साल हो गया शादी को जी, 1 साल अभी तक नहीं हुआ, ये अभी का इरादा नहीं है, ऐसे से लोग सवाल करते हैं, ऐसे सवालात करते हैं। इधर वाला भी बेचारा परेशान और इधर वाले को भी उम्मीद नहीं, अल्लाह पर भरोसा नहीं, अल्लाह पर ईमान नहीं। औलाद की महरूमी एक आजमाइश है, एक आजमाइश है और बड़ी आजमाइश। बड़े बड़े लोग इस मैदान में फिसल जाते हैं और यहां वहां चक्कर लगाते हैं। यहां पर आपके ईमान की आजमाइश, आपके तवक्कुल की आजमाइश है, आपके अकीदे की आजमाइश है, आप अल्लाह पर कितना ईमान रखते हैं ये आपकी आजमाइश।
यह आपकी आजमाइश है कि कुरान और हदीस की बातों पर आपका कितना ईमान है। नबी की जिंदगी, नबी की सीरत और नबी की पूरी लाइफ, नबी जो आपके लिए आइडियल है उनको आप अपने लिए कितना आइडियल समझते हैं, यहां आजमाइश आपके लिए। आजमाइश हमारे लिए, औलाद की महरूमी एक आजमाइश है, और बंदा वही खरा उतरता है जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो, जिसका यह अकीदा हो लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशा इनाथा व यहबु लिमन यशा उज़्कुर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनाथा व यजअलु मन यशा वकीमा। कि अल्लाह के लिए सब कुछ है, आसमान भी उसी का, जमीन भी उसी की, हम भी उसी के, सब कुछ उसी का, सब उसी का है, और वो जो चाहे पैदा करे, जैसे चाहे पैदा करे। कभी तो उसने हजरत आदम को बिना मर्द औरत के पैदा कर दिया, कभी हव्वा को बिना औरत के पैदा कर दिया, कभी हजरत ईसा को बिना बाप के पैदा कर दिया, और जोड़े से भी अल्लाह पैदा करता है, जैसे चाहे, जो चाहे, जिस तरीके से चाहे पैदा करता है। उसी कोख से, पेट से, माँ की कोख वही है, पेट रहम वही है, लेकिन एक बच्चा पैदा होता है उसके अंदर कुछ कमजोरी होती है, किसी के अंदर कमजोरी नहीं होती। ये किसका करिश्मा है? अल्लाह का है। अल्लाह जिसे चाहता है बेटे बेटे देता है, जिसे चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहता है बेटे बेटियां दोनों देता है, और चौथी बात वयजअलु मन यशाउ अकीमा, और जिसे चाहता है बांझ रख देता है, उसे औलाद नहीं देता। वो मेरे भाई, अगर आपका ईमान है अल्लाह पर, आप ऐसे बंदे को तसल्ली दें, वो मेरे भाई इन तीनों में से तू तो नहीं है, लेकिन चौथी कैटेगरी जो अल्लाह ने बनाई है इसमें से तू है। शरफ की बात तेरे लिए यह है कि अल्लाह ने तुझे इस कैटेगरी में से चुना है। इस पर भी तो ईमान होना चाहिए ना, कोई तो होगा जो इस कैटेगरी में आएगा, तो अल्लाह ने आपका इंतखाब कर लिया, आपको खुश होना चाहिए इस हैसियत से कि अल्लाह ने इस कैटेगरी के लिए आपका इंतखाब किया। इन्नहु अलीमुन हकीम या इन्नहु अलीयुन कदीर, अल्लाह बुलंद है, कुदरत रखने वाला है, वो जब चाहता है देता है। इब्राहिम को नहीं दिया, हजरत जकरिया को नहीं दिया, मांग मांग कर थक गए अल्लाह से। क्या कहा? रब्बी इन्नी वहन अल-अज़्म मिन्नी वश्ताल अर-रास शैबा वलम अकुम बिदुआएका रब्बी शकिया। ईमान, तवक्कुल, भरोसा। क्या कहा? अल्लाह ये हड्डियां भी कमजोर, ये सर के बाल भी सफेद, और मुझे लगता है मेरी बीवी बांझ है, औलाद पैदा करने के काबिल नहीं, लेकिन ईमान देखे क्या कहते हैं, वलम अकुम बिदुआएका रब्बी शकिया, अल्लाह अब भी तुझसे दुआ मांग रहा हूं, रब्बी हबली मिन लदुनका वलिया, अल्लाह एक औलाद दे, एक वारिस दे दे, यरिथुनी वयरिथु मिन आली याकूब, जो मेरे इस मिशन को लेकर आगे बढ़े और तेरे बंदों के दरमियान तेरी तौहीद की दावत दे, अल्लाह एक वारिस की जरूरत है। मरियम के पास आए, देखा फल ऐसा रखा हुआ है, मरियम मैंने तो ये फल लाकर नहीं दिया, तेरे पास आया कहां से? क्या कहा मरियम ने? हुआ मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह ने भेजा। किफालत करने वाले जकरिया, लाने वाले जकरिया, देने वाले नबी, वही किफालत कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, उन्होंने लाकर नहीं दिया, बेटी से जो खालाजाद बेटी है, जो रिश्ते में है, उस बेटी से, उस लड़की से, हजरत मरियम से पूछा, ओ बच्ची ये मैंने लाकर नहीं दिया, आया कहां से तेरे पास? बच्ची का जवाब क्या है? अल्लाह ने दिया है, अल्लाह के पास से आया है। अभी औलाद नहीं थी हजरत जकरिया को, हुनालिका दा जकरिया रब्बा, जब ये देखा कि अल्लाह ने बगैर किसी सोर्स के इस बच्ची को फल दे दिया है, तो अल्लाह मुझे औलाद क्यों नहीं दे सकता? और वो फल भी कैसा, फल भी कैसा, वो गर्मी में नहीं मिलने वाला अल्लाह गर्मी में दे रहा, सर्दी में नहीं मिलने वाला अल्लाह सर्दी में दे रहा है। आज हमारे यहां चल रहा है हर मौसम में मिलता है, ये भी टेक्नोलॉजी का कमाल है, दूसरी चीजों का कमाल, ये भी अल्लाह ही ने अकल दी, ये भी अल्लाह ही ने ताकत दी, सलाहियत दी, तब इंसान कर रहा है। वो गर्मी वाला फल सर्दी में आ रहा, सर्दी वाला फल गर्मी में आ, वो बेटी आया कहां से? अल्लाह के पास आया। अरे ईमान मजीद पुख्ता हुआ हजरत जकरिया का, वहीं जब ये देखा, ये करिश्मा, ये मुअजजा देखा, अल्लाह को पुकार उठे, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, अल्लाह एक एक पाकीज़ा बेहतरीन औलाद दे दे, इन्नका समीउ दुआ, अल्लाह तू दुआओं को सुनने वाला है। औलाद की महरूमी आजमाइश है, लेकिन इस आजमाइश में ईमान कैसा होना चाहिए? जैसा ईमान हजरत जकरिया के पास था, और कैसा? जैसा ईमान हजरत इब्राहिम के पास था। 80 साल से ज़ायद की उम्र हो चुकी हमारे यहाँ, आज 80 तक पहुँचते पहुँचते लोग अल्लाह को प्यारे हो जाते, इंतकाल हो जाता है, और वो 80 साल से ज़ायद की उम्र है, फिर भी क्या कहते हैं? रब्बी हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह सालेह औलाद चाहिए,
हमारे यहां 70 साल का बुढ़ा कोई जिंदा है, उसके पास औलाद नहीं है, वो दुआ मांगे कोई सुन ले तो कहे बुढ़ा पगला गया है। यहां लोग इरादे कमजोर करते हैं हमारे, और हम तो लोगों की बातें सुनते हैं, लोग इरादे कमजोर करते हैं, लोग हिम्मत नहीं बढ़ाते, लोग खुशियों में, लोग हमारी खुशी देखकर कुढ़ते हैं जल्द, अरे क्या हो गया इसको, अब मांग रहा है, अभी भी ये मांग रहा। अरे मेरे भाई आप उम्मीद बताइए, दुआ कीजिए उसके लिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई औलाद नहीं है, 80 साल से जायद की उम्र हो गई, अल्लाह से दुआ मांगी रब्बी हबली मिन सालेह, अल्लाह ने क्या फरमाया फबशरनाहु बिगुलाम हलीम, हमने एक बच्चे की खुशखबरी दी, और सिर्फ एक नहीं दिया अल्लाह ने, दो दो दिए, एक हजरत हाजरा से और एक हजरत सारा से, एक हजरत इस्माइल और एक हजरत इसहाक, दो दो दिए अल्लाह ने, कब, वो 80 साल से जायद उम्र हो जाने के बाद। पता क्या चला, औलाद की महरूमी आजमाइश है, लेकिन अल्लाह जब चाहे तब औलाद देने पर कादिर है, कादिर है, क्यों, इसलिए कि इन्नहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है, जब चाहे जिस तरीके से चाहे करिश्मे कर दे। आज हमारे यहां लोग मायूस हो जाते, डॉक्टर कह देता है कि अरे नहीं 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 हो ही नहीं सकता, तुम्हारे अंदर भी कमी, तुम्हारे अंदर भी कमी, कुछ हो ही नहीं सकता, मायूस हो गए, अरे अब तो कुछ नहीं होगा, अब तो कुछ नहीं होगा, अब तो कुछ नहीं होगा, रोना पीटना चीखना चिल्लाना, फिर उसके बाद समझौता कर लेते हैं, न कभी औलाद के लिए हाथ उठाते हैं, न कभी कुछ कहते हैं कि अल्लाह औलाद दे दे, मायूस नहीं हूं, और तुझसे दुआ मांग रहा हूं अल्लाह औलाद दे दे, मायूस हो गए, सब कुछ आज हमने डॉक्टर को समझ लिया है। भाई डॉक्टर सोर्स है, जरिया है, सब कुछ नहीं है, सब कुछ कौन है, 7 आसमानों के ऊपर बैठा हुआ है, अर्श पर मुस्तवी, वो सब कुछ करता है। औलाद की महरूमी आजमाइश है, लेकिन आप घबराए नहीं, अल्लाह से मुसलसल मांगे, मांगते रहे, मांगते रहे, कब तक, जब तक जान में जान बाकी है, तब तक, तब तक। और कैसे मांगे, कैसे मांगे, उद्दुल्लाह व अंतुम मूकिनून बिल इजाबा, दुआ मांगे और ऐसे मांगे कि उसके कबूल होने का यकीन भी होना चाहिए कि मैं मांग रहा हूं तो अल्लाह देगा, मुझे भरोसा है कि अल्लाह देगा। तो ये चीज होती है कि इंसान यहां मायूस हो जाता है, लेकिन मायूस नहीं होना चाहिए। तीसरी चीज, नुकसान हो जाने पर इंसान हलाल कमाने की कोशिश कर रहा है, 4 बार 5 बार 5 महीने 6 महीने 7 महीने किया, लेकिन देख रहा है फायदे नहीं हो रहा, फायदे नहीं हो रहा, कभी 10,000 कभी 12,000 कभी 13,000, और एक्सपेक्टेशन क्या है, उम्मीद क्या थी, 30,000 फायदा होगा, तो फायदा बराबर नहीं हो रहा, कभी कभार नुकसान भी हो जा रहा है, तो इंसान क्या करता, नहीं नहीं यहां नहीं चलता, फिर हराम की तरफ बढ़ जाता, फिर हराम की तरफ बढ़ जाता, कारोबार में इंसान कदम कदम पर मायूस हो जाता है। यहां मायूस नहीं होना है आपको, बल्कि जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आपको मायूस नहीं होना, मायूस नहीं होना है आपको, किसी भी सूरत हाल में आप हमेशा अल्लाह पर भरोसा रखें और उससे दुआएं मांगते रहें, वो अल्लाह आपको मुश्किलात से नजात देगा। इसी तरीके से मैं आखिरी चंद बातें बताकर बात खत्म करूंगा, मायूसी का इलाज क्या है। बंदा मायूस हो गया, अल्लाह की रहमत से मायूस है, ना उम्मीद हो चुका है, अब इसका इलाज क्या है। पहला इलाज यह है कि अल्लाह के अस्मा व सिफात पर मुकम्मल ईमान। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं, अल्लाह गफ्फार है, अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह वदूद है, अल्लाह करीम है, अल्लाह वहाब है, अल्लाह फत्ताह है, अल्लाह रज़ाक है, अल्लाह अलीम है, कितनी सिफतें, बख्शने वाला, रहम करने वाला, देने वाला, खोल कर देने वाला, अता करने वाला, करम करने वाला, बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला, कितने नाम हैं अल्लाह के। आप पढ़ते जाएं, तर्जमा करते जाएं, आपका ईमान बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ये कब होगा, जब आपको अल्लाह के नाम मालूम होंगे और उस पर भी उन नामों का माना भी मालूम होगा आपको, तो अल्लाह के अस्मा सिफात पर मुकम्मल ईमान होगा। क्या फरमाया, इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, अल्लाह ने बहुत सारे नबियों का नाम लिया, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम, आज कोई उस सिचुएशन में पहुंच जाए ना तो वक्त से पहले वो चला जाता है दुनिया से, मतलब हमारे हिसाब से, वरना अल्लाह ने तो मुकद्दर में लिखा है कब मरेगा, 18 साल, एक बीमारी 18 साल, क्या हुआ, कुछ नहीं, रब्बी अन्नी मस्सनी दुर्रु अंता अरहमुर राहिमीन, अल्लाह मुश्किल में हूँ, परेशानी है, सब कुछ है, लेकिन वानता अरहमुर राहिमीन, रहम करने वाली जात तेरी, अल्लाह रहम कर। आप क्या समझते, एक दो बार दुआ मांगी होगी, बार बार मांगी, नबी थे, बार बार मांगा अल्लाह से, क्या हुआ, 18 साल तक एक बीमारी में रहे
और 18 साल के बाद अल्लाह ने क्या कहा, फस्तजबना लहू, हमने उनकी दुआ कबूल की, हमने उनकी दुआ कबूल होगी। आज आपने मांगा, कल मांगा, परसों मांगा, नरसों मांगा, उसके बाद बंदे ने छोड़ दिया, एक महीना मांगा, एक साल मांगा, उसके बाद छोड़ दिया। अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल तक मांग रहे हैं, 18 साल तक अल्लाह से मांग रहे हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पूरी जिंदगी मांगते रहे, अल्लाह बनी इसराइल को बचा ले, फिरौन से बचा ले, इससे बचा ले, ये जुल्मो सितम कर रहे हैं, बचा ले। पूरी जिंदगी गुजर गई, पूरी जिंदगी गुजर रही गई, क्या कहा, रब्बना तुमिस अला अमवालिहिम वश्दुद अला कुलूबिहिम फला युमिनू हत्ता यरौल अज़ाब अलअलीम। बद्दुआ की अल्लाह से, अल्लाह इनका माल भी तबाह कर दे, इनके दिल को सख्त कर दे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये लोग ईमान लाएंगे। क्या कहा अल्लाह ने, कद उजीबत दावतुकुम, 20 से 25 साल गुजर जाने के बाद अल्लाह ने कहा तुम दोनों की दुआ कबूल कर ली गई। 20 साल गुजर गए, अल्लाह ने नबियों का हवाला दिया, फरमाया इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, ये जो ये नबी थे ना अंबिया, ये सबके सब भलाई के काम में आगे बढ़ते थे। वयदउना रगबा वरहबा, और शौक मोहब्बत डर से हमसे दुआएं मांगते थे। अब दुआएं मांगा कीजिए अल्लाह से, अल्लाह के अस्मा और सिफात पर मुकम्मल ईमान हो। इसी तरीके से अल्लाह से हुस्ने ज़न रखें, आप इलाज अल्लाह के ताल्लुक से अच्छा गुमान रखें। क्या कहा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह फरमाते हैं अना इंदा ज़न्ने अब्दी बी, कि मैं अपने बंदे के गुमान के पास होता हूं जैसा वो मुझसे गुमान रखता है। अगर बंदा मेरे ताल्लुक से अच्छा यकीन रखता है तो मैं उसके साथ अच्छा रहता हूं, और अगर वो मेरे साथ बुरा यकीन रखता है कि अल्लाह तो मेरी दुआ नहीं सुनेगा, तो वाकई में अल्लाह ऐसे बंदे की दुआ नहीं सुनता। अगर आपको यह लगता है ना कि मेरी दुआ कबूल नहीं होगी, तो आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। अगर आपको यह लगता है कि अल्लाह मेरी दुआ कबूल कर लेगा, तो आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने कहा है कि मैं बंदे के ख्याल के पास रहता हूं, जैसा बंदा मेरे ताल्लुक से ख्याल रखता है वैसा मैं उसके साथ रवैया करता हूं, रिएक्शन मेरा वैसा ही होता है। तो अल्लाह के साथ उसे नजर रखें। तीसरी चीज, सब्र करें, सब्र करें। मायूसी, मुश्किलात, परेशानियां, औलाद की महरूमी और दीगर दूसरी चीजें जो अल्लाह ने गिनवाई हैं, कैसे भी मुश्किल हालात आ जाएं, वस्बिर अला मा असाबक, जो मुश्किल, जो परेशानी, जो तकलीफ आए, सब्र का दामन थाम ले। सब्र ये बहुत बड़ी कुंजी है, बहुत बड़ी कुंजी है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम ने क्या दुआ मांगी, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रा, अल्लाह हमारे ऊपर सब्र नाज़िल फरमा, हमें हमारे ऊपर सब्र उडेल दे। और तालूत के लश्कर ने, फलम्मा फसल तालूत बिलजुनूद, तालूत के लश्कर जब जालूत के लश्कर के मुकाबले में हुआ, तो अल्लाह से दुआ मांगी, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रा वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, अल्लाह हमें सब्र दे दे। हम अल्लाह से सब्र मांगा करें, सब्र मांगा करें अल्लाह से। सब्र बहुत बड़ी चीज है। सब्र जिस बंदे की जिंदगी में आती है, वो बंदा कामयाब हो जाता है। और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजबल अमरिल मोमिन, बड़ी प्यारी हदीस है, सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2999, फरमाया मुसलमान का मामला बड़ा अजीब है, और ये सिर्फ मुसलमान के साथ है, दुनिया के किसी और बंदे के साथ नहीं। क्या भाई, क्या मसला है? फरमाया अगर मुसलमान की जिंदगी में अगर नेमत मिले, खुशहाली आए, तो ये शुक्र करता है, तो शुक्र करने पर अल्लाह मजीद देता है। बढ़िया हुआ, अच्छी बात हुई, शुक्र किया, मजीद मिला, वही ना साबित हो जर्रा। और अगर मुश्किल परेशानी आ गई, तब ये कैसे अच्छी बात हुई, सबरा, बंदा सब्र कर लेता है, फकाना खैर लहू, तो उसके लिए अच्छा होता है। क्यों अच्छा होता है? इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। आप सब्र करेंगे, अल्लाह आपके साथ होगा। और ये दिमाग में आप हमेशा रखें, इन मअल उसरी युसरा, मुश्किल के बाद नहीं, मुश्किल के साथ। हमारे यहाँ लोग क्या कहते हैं, मुश्किल के बाद आसानी है, वो नहीं नहीं, मुश्किल के बाद आसानी नहीं है, मुश्किल के साथ आसानी है। मुश्किल और खुशी, आसानी और मुश्किल का चोली दामन का साथ है। आपकी जिंदगी में हमेशा खुशी नहीं रह सकती, और आपकी जिंदगी में हमेशा गम नहीं रह सकता। हर रात को सुबह में तब्दील होना है, कोई ऐसी रात नहीं है जिसकी सुबह ना हो, हर रात की सुबह होने वाली है। इसलिए मायूस ना हो, सब्र का दामन थामे रखें, अल्लाह पर अपने मामलात को छोड़ दें। और आखिरी बात, अंबियाए किराम का उसवा इख्तियार करें, अंबियाए किराम का
उस वक्त इख्तियार करें कि नबियों की ज़िंदगी का मुताला करें कि अंबिया क्या क्या करके गए थे, किन हालात से गुजरे थे, और फिर उन्होंने कैसे सब्र किया, कैसे अल्लाह पर भरोसा किया, और फिर अल्लाह ने उन्हें कैसे अता किया। ये हम सीखें, घरों में बताएं, बच्चों को सिखाएं, उनका ईमान मजबूत करें, तो इंशाअल्लाह बंदा मायूसी का शिकार नहीं होगा, बल्कि मायूसी की हालत तक वो पहुँचेगा ही नहीं। क्यों? इसलिए कि उसका ईमान अल्लाह पर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह मुझे और आपको हर हाल में उसी की ज़ात पर भरोसा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें मायूसी और नाउम्मीदी से बचते हुए तवक्कुल और इसी तरीके से अल्लाह पर मुकम्मल ईमान और अकीदे वाली ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जब तक दुनिया के अंदर जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन। वसलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।